एक तो ये कि अल्लाह ने हमें मुसलमान बनाया, क्या बनाया बोलो, मोहब्बत से, ईमान की दौलत से नवाजा, इस्लाम की दौलत से नवाजा। मैं जगह जगह ये कह रहा हूं कि ला इलाहा इल्लल्लाह ये पासपोर्ट है, ला इलाहा इल्लल्लाह बोलो मोहब्बत से क्या है, पासपोर्ट है, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने हमें पासपोर्ट भी दिया है और वीजा भी, बोलो, बस उस वीजा को हमें बराबर लगाना है, क्या कर रहे हैं बराबर, ताकि कहाँ दाखला मिल जाए। तो ये अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है, बहुत बड़ा करम है, बहुत बड़ा एहसान है, और साथ ही साथ में अल्लाह ने हमें ऐसे उलमा दे रखे हैं, ऐसे मशाइख दे रखे हैं जो हर वक्त उम्मत की इस्लाह की फिक्र करते हैं। जैसे हमारे इस इलाके के आलिम-ए-दीन आलिम-ए-रब्बानी हजरत मौलाना अरशद दीप साहब जो फिक्र रखते, और उन्हीं की मुखलिसाना दावत पर आज ये हाजिरी हो रही है। मैं दुआ करता हूँ उनके लिए भी और हमारी इस मस्जिद के जिम्मेदारों के लिए भी, अल्लाह इन सब के फिक्रों को कबूल फरमाए, दुनिया में आखिरत में बेहतर सिला नसीब फरमाए। कुरान करीम ने एक बहुत प्यारा पैगाम दुनिया में बसने वाले इंसानों को दिया, और वो पैगाम क्या है, अकरमकुम इंदल्लाही, बोलो मोहब्बत से अकरमकुम, जिनको याद है जरा मोहब्बत से साथ में पढ़ ले, अकरमकुम इंदल्लाही अकरमकुम। ये इतना प्यारा पैगाम है, बल्कि मैं इसको कहता हूँ मिशन है अल्लाह की तरफ से। अल्लाह ताला ने तमाम दुनिया वालों को मुतरबे किया, ऐ दुनिया वालों तुम में अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा इज्जत वाले वो हैं जो तकवे वाले हैं। क्या वाले हैं बोलो, और हजरत पीर जुल्फकार नक्शबंदी का मकबरा तो फरमाते हैं, अल्लाह का कुरान खोलो तो आपको अल्लाह के कुरान में हर सफे पर तकवे का लफ्ज मिलेगा। तो गोया अल्लाह ने कुरान के हर सफे को तकवे के लफ्ज से सजाया, ठीक इसी तरह अल्लाह ने इस पूरी हुई जमीन को तकवे वालों से सजाया। किनसे सजाया बोलो, परवरदिगार والله
بچوں کے ساتھ رہو، یعنی تقوی والوں کے ساتھ رہو۔ تقوی کسے کہتے ہیں؟ اس کی آسان سے آسان تعریف یہ کر سکتے ہیں کہ اللہ کی رضا والے اعمال کیے جائیں اور اللہ کی ناراضگی والے کام چھوڑ دے۔ بھائی سمجھ گئے نہیں سمجھ؟ جن کاموں سے کون راضی ہوتا بولو، اس کو کیا جائے، اور جن کاموں سے کون ناراض ہوتا ہے اس کو چھوڑا جائے۔ تو یہ کیا ہے بولو، کیا ہے؟ بعض بشائی لکھتے ہیں اپنے نفس کی مخالفت۔ ایک بندہ سامنے بھی رہا ہے راستے میں، نفس کہتا ہے سلام نہیں کرنا، تو اب کیا کریں گے؟ نفس کی بولو نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ سلام کرنا سنت ہے۔ افسوس سلام بینکم، اور میری امت آپس میں سلام کو پھیلاؤ، اس سے کیا بنتی ہے؟ جس کو جانتے ہیں اسی کو سلام کریں ہاتھ اٹھا کے، اور جس کو نہیں جانتے منڈی جھکا کے چلے جائیں، سلام ہی نہ کریں۔ تو یہ صحیح معنی میں مسلمانی بولو، جس کو جانتے ہو اس کو تو سلام کرتے ہی ہیں، جس کو نہیں جانتے اس کو بھی سلام کرو، یہ سوچ کر کہ یہ نبی علیہ السلام کی سنت ہے۔ اس سے کیا بنے گی بولو؟ آج امت میں محبت کو پھیلانے اور محبت کو بنانے کی بڑی ضرورت ہے۔ میں ایک بار بار کہتا ہوں کہ آج حالات یہ ہو گئے کہ پہلے گھر چھوٹے ہوتے تھے، ادھر دیکھو ادھر، پہلے گھر چھوٹے ہوتے تھے اور دل بڑے، پہلے گھر کچے ہوتے تھے، محبت پکی، آج گھر پکے ہو گئے محبت۔ حالات یہ ہیں کہ ہم اپنے ملنے جلنے والوں کو چائے پلانے تیار نہیں، ہم یہ پوچھنے تیار نہیں ہے کہ کھانا کھایا کہ نہیں۔ گھر میں اشتہار آ جائے تو حالات یہ ہوتے ہیں کہ اب یہ بیچارہ چائے پی کے جائے گا کہ نہیں۔ ارے صحیح کہہ رہا ہوں غلط؟ تقوی کی ایک تعریف یہ کی کہ نفس کی مخالفت۔ کوئی مسلمان سامنے آ رہا ہے، نفس کہتا ہے سلام نہیں کرنی، آپ مخالفت کرو کہ نہیں سلام کروں گا۔ مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ، یہ حضرات اپنے نفس کی کتنی نگرانی کرتے تھے۔ ایسا ہی جمعہ کا دن ہے، آئندہ کل سنیچر ہے، حضرت کو سنیچر کو کسی جگہ بیان کرنا تھا، تو نفس کہہ رہا ہے اشرف علی آج کپڑے بدلنے کی ضرورت نہیں، آج دھونے صاف ستھرے کپڑے مت پہنو، کل بیان میں جانا کل پہنو۔ تو مجھے ہے 100 سال میں ایک ایسا عالم دنیا میں آتا ہے، اور حضرت تھانوی کی بات پتھر بھی لگی، آپ اور نفس کو بھنک گئے، اس کو سمجھ گئے، تو آپ نے نفس کو کہا ارے مجھے دھوکا دیتا ہے۔ کس کو کہا؟ ارے مجھے دھوکا دیتا ہے، آج جمعہ کا دن ہے، آج غسل کرنا سنت ہے، آج صاف ستھرے کپڑے پہننا سنت ہے، آج خوشبو لگانا سنت ہے، پروگرام کل ہے تو کیا ہو گیا؟ کل کے لیے حدیث میں نہیں ہے کہ کپڑے صاف ستھرے پہنے اور خوشبو لگائے، جمعہ کے لیے حکم ہے۔
मैं आज ही गुसल करूंगा, आज ही साफ सुथरे कपड़े पहनूंगा और आप खुशबू लगाऊंगा। तो हजरत थानवी रहमतुल्ला अमल करके बता रहे हैं कि ऐ दोस्तों और ऐ साथियों, देखो नफ्स की कैसे मुखालफत की जाती है। एक और बात कहूं, मैं इलाहाबाद हजरत की खिदमत में था, हजरत ने एक अजीब बात कही, अल्लाह हजरत की उम्र में बरकत दे, तंदुरुस्ती दे। बस साथी शिकायत करते हैं, मौलाना बहुत वजीफे पड़े, इस्तिगफार भी बहुत किया लेकिन कुछ समझ में नहीं आ रहा, इस्तिगफार का जो असर होना चाहिए नहीं हो रहा। तो हमारे हजरत फरमाते हैं, भाई तू इस्तिगफार को पढ़ता है लेकिन अपने आप को बुजुर्ग समझ के इस्तिगफार पढ़ता है, हालांकि इस्तिगफार क्यों पढ़ा जाए जी? बोलो मोहम्मद से, अपने आप को गुनेगार समझना है। हमारे हजरत फरमाते हैं कि एक बंदा नमाज शुरू करे और कहता है अल्लाह अकबर, क्या कहता है अल्लाह, क्या मतलब अल्लाह सबसे जो ये कह रहा है अल्लाह अकबर, फिर वो अपने आप को बड़ा समझता है। तो हजरत फरमाते हैं ताज्जुब है उसने अल्लाह अकबर क्या कहा, अल्लाह अकबर क्या कहा, जब तो दावा करता है अल्लाह सबसे बड़ा है और यहां भी ये है कि मैं सबसे बड़ा हूं, मैं सबसे अच्छा हूं, लोग मुझे सलाम करें, लोग मेरे आगे पीछे चले, लोग मेरी आओ भगत करें, लोग मेरा नाम ले। तो मेरे भाइयों, ये अंदर का मर्ज है जिसको खत्म करना, बोलो। और ये खत्म होता है उन लोगों के पास उठने बैठने से जो इसको खत्म कर चुके। एक बहुत प्यारा नाम सुनाऊं, तेरा ने बेल शेख अब्दुल कादिर जीलानी, महबूब सुभानी, जिनकी चाल मस्तानी, जिनका चेहरा नूरानी और जिनके सीने में बोलो आयाते अलमा लिखते हैं, पीरा ने पीर शेख अब्दुल कादिर जीलानी महबूब सुभानी रहमतुल्लाह, सूरत वालों सुनो, दिल के कानों से सुनो, पियाने पीर माँ के पेट से वली है, अल्लाह ने इतना ऊंचा मकाम दिया। पियाने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की विलायत का ये आलम है, माँ के पेट में है और दरवाजे पर कोई साई लाया, साई लाकर सवाल करने लगा, ऐ माई अल्लाह के नाम पर कुछ दे दे। जैसे हमारे यहाँ साई लाता है मांगता है, आप कहाँ है मां के, और दरवाजे पर कौन आ गया, और साई का सवाल क्या है, ऐ माई अल्लाह के नाम पर कुछ। जैसे सवाल करने वाले ने सवाल किया, अपनी खादिमा को बुलाया, कहा जाओ अल्लाह के नाम पे आधी रोटी दे दो। कितनी रोटी, जैसे ही आपकी वालिदा ने कहा अल्लाह के नाम पर आधी रोटी दे दो, आपके पेट से आवाज आती है, इसलिए कि आपके पेट में वक्त का बहुत बड़ा बुजुर्ग बल्कि बुजुर्गों का सरदार। पियाने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, पेट में पेट से आवाज आती है, ओ माई अल्लाह के नाम पर आधी रोटी। क्या बात भाई, ए भाई अल्लाह के नाम पर आधी रोटी।
पैर से अपनी मां को मुतलक कर रहे हैं कि ऐ मां जब अल्लाह के नाम पर दिया जाए तो आधा नहीं बल्कि बोलो यानी जब अल्लाह का नाम आ जाए अल्लाह की निस्बत आ जाए तो फिर बंदे को सोचना चाहिए जो लोग जिस कदर अल्लाह की राह में खर्च करते हैं चाहे मसाजिद में लगाए मदारिस में लगाए उलमा पर लगाए अल्लाह दुनिया में 10 गुना और मरने के बाद कई गुना देता है। भाई अल्लाह के खजानों में बोलो कोई कमी, बल्कि हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह का फरमान है मैं पूरी दुनिया फिरा और पूरी दुनिया फिर कर मैंने देखा दो लोगों को, बहुत तलाश किया नहीं मिले। कहा हजरत कौन? तो आप फरमाते एक जालिम जिसने नाहक किसी पर जुल्म किया हो और अल्लाह की पकड़ से बच गया हो ऐसा शख्स आज तक मैंने नहीं देखा। जालिम जालिम है उस पर अल्लाह की पकड़ आती है ने बोलो। और हजरत फरमाते दूसरा हो जिसने अल्लाह के नाम पर माल लगाया और माल लगाने से गरीब हो गया हो, आप फरमाते ऐसा शख्स मैंने आज कर लीजिए लगाई के लाने खुदा में इंशाल्लाह और अल्लाह के नाम पर खर्च करेंगे इंशाल्लाह। मैं अल्लाह का शुक्र है बड़ी खुशी के साथ बल्कि हम फख्र के साथ कहते हैं कि इस भारत में हमारी जितनी मस्जिदें हैं जितने मदरसे हैं और हमारे जितनी दीनी संस्थाएं और तंजीमें हैं अल्लाह का शुक्र है आज तक हमने हुकूमत के सामने हाथ नहीं लगाया। आप देख रहे लाखों की तादाद में मसाजिद है मदारिस है मकासिद है दावत-ए-तबलीग की मेहनतें हैं हमारे दवाखाने हैं अस्पताल हैं ये सब अल्लाह का शुक्र है। मुसलमान ही अपनी घाड़ी कमाई से लगाते हैं और उसी की बरकत से अल्लाह निजाम को चलाता है। खर्च करते रहेंगे इंशाअल्लाह। और मशाइख लिखते हैं जब तक ये मुसलमान कौम अपनी घाड़ी कमाई से लगाते रहेंगे अल्लाह ने चाहा इन्हें कभी भी किसी बाकी ताकत के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी इंशाअल्लाह। मैं ये अर्ज कर रहा था कि पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की विलायत का ही आलम है कि माँ के पेट से वली है अपनी माँ को माँ के पेट से मुतरफ कर रहे हैं कि ऐ भाई अल्लाह के नाम पर हाजिर हो जी। लेकिन ये खतरा अपने नफ्स की कितनी मुखालफत और नफ्स पर कितनी निगाह है। और उलमा लिखते हैं आप जिक्र में बैठे जिक्र में बैठे करेंगे जिक्र इंशान जिक्र में बैठे क्या लुत्फ है जिक्र का क्या मजा है। लेकिन ये है कि कोई आंख बंद करे और नजर कहाँ ले जाए इधर देखो इधर नजर कहाँ ले जाए दिल और फिर जर लगाए अल्लाह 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 अल्लाह। आप कभी आंख बंद करके तन्हाई में सर लगा के देखो कि अल्लाह का नाम लेने में मजा कितना आता है। लेकिन सच ये है कि हमने सीखा ही नहीं। सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? हमें बिरयानी के मजे मालूम है तंदूरी के मजे मालूम है अच्छे अच्छे पीनों के मजे मालूम है लेकिन अल्लाह का नाम लेने का जो लुत्फ है इससे हम महरूम हो गए। इसलिए अल्लाह वाला शाही बड़ी प्यारी बात कह रहा है जिस दौर पे अपना बस
आईने में अपना चेहरा देखता है तो चेहरे के दाग की फिक्र करता है, लेकिन गुनाह कर करके जो सीने पर दाग लग रहे हैं उससे बेखबर हो चुका। कहा निकल डाली,
कि ये भी धोखा है, ये अच्छा भी। और बहुत नफ्स को क्या कह रहे हैं कि कायनात के सरदार महबूब दो आलम इमामुल अंबिया इमामुल मलाइका फखरे कायनात ताजदारे मदीना हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नमाज माफ नहीं हुई, रोजा माफ नहीं हुआ, और आपको शरीयत ने हुक्म दिया, आपने हज भी किया, उमरा भी किया, ज़कात भी अदा की, और आप आखिर तक नमाज पढ़ते रहे, तो आपने फौरन कहा कि जब कायनात के सरदार पर और शरीयत के लाने वाले पर नमाज माफ नहीं हुई तो अब्दुल कादिर तू इतना बड़ा हो गया कि तुझ पर ये चीजें माफ हो गई, तो आपने फौरन कहा ऐ शैतान नहीं, तू मुझे धोखा दे रहा है, जब कायनात के सरदार पर माफी नहीं तो मुझ पर माफी कहां से आ गई। आपने जैसे उस पर लानत भेजी वो रोशनी हट गई, जो एक धोखा था रोशनी बन गई। तो जाते जाते क्या कह रहा है अब्दुल कादिर, तुझे तेरे इल्म ने बचा लिया, तुझे तेरे, तो आपने फिर लानत की, और शैतान लड़ी मुझे मेरे इल्म ने नहीं, मुझे अल्लाह के फजल ने बचा लिया। अल्लाह के बोलो, इसलिए हमारे हजरत फरमाते हैं अल्लाह का फजल जब साफ होता है तो अल्लाह नफ्सो शैतान के धोखों से बचता है। हमारे आका हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी है और गुनाहों से मासूम है, और आप ऐसे नबी हैं कि आपको दुनिया में भेजना न होता, अल्लाह न साको जमीन बिछाता न साको आसमान सजाता, इतना बड़ा नबी, लेकिन आप दुआ मांगते थे अल्लाहुम्मा इन्नी औधु बिका मिन शर्रि नफ्सी, अल्लाहुम्मा इन्नी औधु बिका मिन शर्रि, ऐ अल्लाह मैं अपने नफ्स के शर से तुझसे पनाह मांगता हूँ। हमारे हजरत शेख तरीकत हजरत मौलाना मोहम्मद कमर जमान इलाहाबादी दारुल बरकात वलीना फरमाते हैं ऐ लोगों सोचो नबी अलैहि सलाम भी अल्लाह से नफ्स की शहादतों से पनाह मांग रहे हैं, तो मुझे और आपको मांगने की जरूरत है कि नहीं। दुआ करें अल्लाह हमें तकवा नसीब फरमाए, तकवे की राह चलने की तौफीक अता फरमाए, और इसके लिए अल्लाह ताला ने कितना आसान किया या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक्कुल्ला, पहले तो अल्लाह दावत दे रहे हैं ईमान वालों किससे डरो, नहीं मोहब्बत से किससे डरो, और फिर आप चाहते हैं कि अल्लाह से डरे, आप में तकवा आए परहेजगारी आए और तकवे के साथ जिंदगी गुजारना आसान हो जाए, तो अल्लाह ने दूसरी लाह भी बदला दी वकूनू मअस सादिकी, वकूनू बोलो जिनको कुरान की आयत याद है मोहब्बत से वकूनू मअस सादिकी, इनके साथ रहो यानी जो तकवे वाले हैं जो अल्लाह वाले हैं जो उलमा है इनसे जुड़े रहो, इनके साथ रहो, जब इनसे जुड़े रहोगे इनके साथ रहोगे तो इनकी सोहबत की बरकत से अल्लाह हमारे लिए तकवे पर चलना क्या करेगा बोलो, अरे करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह मुझे आपको तकवे वाली पाकीज़ा जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। मैं फिर से हमारे हजरत मौलाना अरशद दीप साहब और हमारी इस मस्जिद फातिमा के जिम्मेदार इन दोनों साथियों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इतना प्यारा निजाम बनाया, और आज ये प्रोग्राम हुआ, अल्लाह ताला हजरत मौलाना को भी हमारे साथियों को भी दुनिया में आखिरत में बेहतर बदला नसीब फरमाए। इसी पर आज के बयान को खत्म करते हैं, क्या फायदा फिक्र बेशुक्र से होगा, क्या फायदा फिक्र बेशुक्र से होगा, हम क्या है जो हमसे कोई काम होगा, जो कुछ हुआ हुआ तेरे कर्म से, जो कुछ होगा तेरे कर्म से होगा यानी अल्लाह के कर्म से होगा। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।